प्यारे बच्चों, आज मैं जो आपको कहानी सुना रही हूँ वो है एक स्नेल और एक व्हेल के बारे में। स्नेल एक छोटा सा जानवर है, कमजोर सा। अगर आप उसके ऊपर पाँव रख दो तो कुचल जाएगा और बहुत आहिस्ता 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 चलता है। अगर स्नेल एक पूरा हफ्ता बगैर रुके चलता रहे तो मुश्किल से 1 किलोमीटर का सफर तय करेगा। उसके बरक्स एक व्हेल इंतहाई बड़ा जानवर है जो समंदर में रहता है और ज़राफ़े और हाथी से भी बड़ा है। बल्कि दुनिया की तारीख में व्हेल से बड़ा कोई जानवर नहीं है, डायनासोर भी नहीं। लेकिन आज दुनिया के समंदरों में व्हेल की तादाद बहुत कम हो गई है। अगर आप समंदर में एक पूरा साल भी सफर करें तो मुमकिन है आपको कोई व्हेल नजर ही ना आए। और इसकी वजह यह है कि इंसानों ने सदियों से व्हेल का शिकार किया है, लेकिन अब व्हेल का शिकार बंद हो गया है और व्हेल की तादाद समंदरों में बढ़ रही है। फिर भी पूरी दुनिया में मुश्किल से कोई 10,000 व्हेल हैं और इनकी हिफाजत हमारा फर्ज है। आइए देखते हैं कि जब स्नेल और व्हेल दुनिया के सफर पे साथ निकलते हैं और व्हेल मुश्किल में फंस जाता है तो नन्ही स्नेल कैसे उसकी मदद करती है। द स्नेल एंड द व्हेल कहानी लिखी है जूलिया डोनाल्डसन ने और इसकी तस्वीरें बनाई हैं एक्सेल शेफलर ने। ये कहानी है एक नन्ही स्नेल की और एक वसी और जबरदस्त सुरमई नीले कोहानदार व्हेल की। ये है एक टेला, राख की तरह काला, और ये है एक स्नेल सफर पर तुली हुई। समंदरी स्नेल चट्टान पर फिसलती और टिकटिकी बांध के कभी साहिल किनारे खड़ी किश्तियों को और कभी समंदर को देखती और देखते देखते समंदरी हवा को सूंघती और आह भरती। समंदर कितना गहरा और दुनिया कितनी वसी है और मेरे अंदर सफर की आरज़ू है, बोलती वो नन्ही स्नेल। ये हैं इस गिरोह के दूसरे स्नेल जो चिपके हुए हैं इस स्याह हमवार चट्टान को और कहते हैं सफर की आरज़ू रखने वाली स्नेल को, चुप भी करो, ज्यादा मचलो मत, बैठी रहो, हिलो मत। पर नन्ही स्नेल समंदर को सूंघती है और आह भर के कहती है, समझ गई मैं मुफ्त सफर की एक तरकीब। फिर ये है निशान इस नन्ही स्नेल का, चांदी सा लिखने का निशान, जिसके पे जो हम कहते हैं लिफ्ट चाहिए दुनिया के गिर्द सफर के लिए। ये है वो व्हेल जो एक रात पहुंचा जब जवार भाटा उठ रही थी और सितारे चमक रहे थे। एक कोहानदार व्हेल बेइंतहा तवील, उसके राग में कहानियां थीं बर्फीली चट्टानों और समंदरी गारों की, शहाबे साकिब और बुलंद बाला लहरों की। और ये है दुम उस कोहानदार व्हेल की जो वो स्नेल की तरह पढ़ा के कहता है, चलो मेरे साथ सफर पे। ये समंदर है आजाद खुद मुख्तार जो लेके चला है व्हेल और उसकी दुम पे स्नेल को, बुलंद बाला बर्फानी चट्टानों
और दूर दराज मैदानों की जानिब, जहां आतिश फिशां हैं और सुनहरे रेतीले साहिल। ये हैं वो लहरें जो उभरी और टूटी, झाग बनाती, मचलती और फवार छड़कती, वेल की दुम पे सवार नन्ही स्नेल पर। ये हैं वो गार लहरों तले, जहां धारीदार पंख हिलाती मछलियां और खौफनाक दंदनाते शार्क तैरते हैं वेल और उसकी दुम पे सवार नन्ही स्नेल के गिर्द। ये है आसमां वसी और बेकरां, कभी रोशन नीलम और चमकता हुआ, कभी तूफान पानी और बिजली से भरा हुआ। गरजती चमकती बिजलियां डराती हुई वेल की दुम पे सवार नन्ही स्नेल को। और वो देखती रही, कभी आसमान को, कभी समंदर और जमीन को, फिर लहरों, गारों और सुनहरे साहिल को। देख देख के हैरानगी से बोली, मैं बस जरा सी हूं। फिर एक दिन वो आया, वेल अपना रास्ता भूल बैठा। ये समंदर में तेज किश्तियां एक दूसरे से रेस लगाती, कभी यहाँ कभी वहां, हर जगह इतना शोर कि वेल अपना रास्ता भूल गया और आ फंसा साहिल पर। ये है जवार कम होती हुई। और ये है वेल साहिल पर फंसा हुआ। जल्दी रेत पर से हटो, पानी में निकलो, स्नेल बोली। मैं इतना बड़ा हूं, मैं रेत पर हिल भी नहीं सकता, वेल कराते हुए बोला। स्नेल को कुछ समझ ना आए, उसे अपना आप बेबस और कमजोर न लगने लगा। इतने में मैं समझ गई, वो बोली और फिसलने लगी। हारना नहीं है, नन्ही स्नेल ने कहा। ये है समंदर के करीब स्कूल की घंटी, बच्चों को ब्रेक से बुलाने के लिए बजती हुई। ये है उस्तानी, चौक पकड़े हाथ में। सीधा बैठो, बात मत करो, कहती हुई क्लास में। और ये है तख्ता, राख की तरह काला। और ये है स्नेल, हिलने पे तुली हुई। स्नेल, स्नेल। टीचर डर जाती है। देखो, बच्चे बोले, उसका निशान। ये है निशान उस नन्ही स्नेल का, चांदी सा लिखने का निशान, जिसके पेचो हम कहते हैं, वेल को बचाओ। ये हैं बच्चे स्कूल से भागते, फायर ब्रिगेड बुलाते, वेल के गिर्द गड्ढा घूमते, पानी छिड़कते। ये है जवार भाटा वापस उभरती। ये हैं वहां जमा लोग वाह वाह करते, जैसे ही वेल और स्नेल वापस अपने सफर पर निकले। वापस किश्तियों के साहिल पर मौजूद उस चट्टान पर, उसी गुरोह के पास, जो अब कहता है, वक्त कितनी जल्दी गुजर गया, कितनी बड़ी हो गई हो। फिर स्नेल और वेल
انہیں اپنا شاندار سفرنامہ سناتے۔ برفیلی چٹانوں، سمندر کے نیچے غاروں، شہاب ثاقب اور اونچی اونچی لہروں کا، اور کیسے ننھی کمزور سنیل نے جان بچائی ویل کی لکھنے کی طاقت سے، اپنے پیٹ جو ہم کھاتے چاندی کے نشان سے۔ پھر کوہاندار ویل کی دم پر ایک کے بعد ایک ننھی سنیل چڑھتی گئی، اور وہ سب سمندر کے سفر پر ساتھ ساتھ گاتے سرمئی نیلے کوہاندار ویل کی دم پر سوار چل نکلے۔